ये है $10,000 की सुशी और ये है $10 की सुशी। देखते हैं इस कैट को कौन सी सुशी पसंद आएगी। ओह ओके, $10 वाली पसंद नहीं आई। ये $10,000 वाली को सूंघ रही है। ओह, शायद उसे वो पसंद है। अरे भाई, यहाँ दूसरे वाला भी रखा है। सॉरी, मैं ही था, मैंने उसे हिलाया था। ये दुनिया की सबसे खुशनसीब हाँ, कैट है। और मैं आपको बता दूं कि मेरी कैट नहीं है। अब शायद ये डिनर में रोज 10,000 वाली सुशी ही ढूंढेगी। क्यों आयरिस, क्या कहती हो? ओह, नहीं। अगर आपके पास 10,000 पड़े हैं तो आप भी अपनी बिल्ली को ही खिलाई।